क्या आप जानते हैं कि वो कौन से पक्षी होते हैं जो जंगल में आग लगा देते हैं ताकि जब बाकी जानवर आग से बचकर भागे तो उनका आसानी से शिकार कर सके? या नासा के इंटरनेट की स्पीड कितनी होती है? आज इस वीडियो में जानेंगे ऐसे ही नॉन स्टॉप रैंडम अमेजिंग फैक्ट्स। तो शुरू करते हैं। फैक्ट नंबर 15। दुनिया की पहली 3D फिल्म 1922 में रिलीज़ की गई थी जिसका नाम था द पावर ऑफ लव। ये फिल्म दुनिया भर के सिनेमा हॉल्स में रिलीज़ की गई थी। फैक्ट नंबर 14। बुर्ज खलीफा जो दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग है, वहाँ से एक दिन में 2 सनसेट देखे जा सकते हैं। फैक्ट नंबर 13। क्वीन एलिजाबेथ जो इंग्लैंड की क्वीन है, वो हमेशा एक बैग अपने साथ रखती हैं। वो बैग एक कम्युनिकेटिंग डिवाइस है जो उनके मैसेज सीक्रेटली उनके स्टाफ को देता है। जैसे अगर रानी किसी गेस्ट से बात कर रही हैं तो बैग को एक हाथ से दूसरे हाथ में पकड़ लें तो इसका मतलब है कि वो कन्वर्सेशन ख़त्म हो चुकी है। फैक्ट नंबर 12। हाई हील्स ओरिजिनली आदमियों के लिए बनाई थी। हाई हील्स आदमी हॉर्स राइडिंग के दौरान पहनते थे ताकि उनके पैर स्टिरप्स में रहें। फैक्ट नंबर 11। आर्माडिलोज एक ऐसा जानवर है जिसका शेल इतना स्ट्रांग होता है कि बुलेट भी उसे नहीं तोड़ सकती। फैक्ट नंबर 10। सहारा डेजर्ट जो दुनिया की सबसे गर्म रेत है, उसका सिर्फ 25% हिस्सा ही रेतीला है, बाकी सारा ग्रेवल, माउंटेन रेंजेस और ओसिस है। फैक्ट नंबर 9। आईफिल टावर गर्मी के मौसम में और ऊंचा हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आयरन सूरज की गर्मी की वजह से एक्सपैंड हो जाता है और टावर की हाइट 6 फीट तक और बढ़ जाती है। फैक्ट नंबर 8। बीज माउंट एवरेस्ट से भी ऊंचा उड़ सकती हैं। ये करीब 29,500 फीट तक ऊंचा उड़ सकती हैं। फैक्ट नंबर 7। इंग्लिश लेटर ई मोस्ट कॉमन लेटर है इंग्लिश लैंग्वेज में। ये इंग्लिश लैंग्वेज के करीब 11% वर्ड्स में मिल जाएगा। फैक्ट नंबर 6। डॉग्स 250 शब्द और गेस्चर आराम से याद रख सकते हैं। फैक्ट नंबर 5। फ्राइड चिकन स्कॉटलैंड में ओरिजिनेट हुआ था। वो लोग इस डिश को अमेरिका लेके गए। फैक्ट नंबर 4। आपने देखा होगा ऐसे स्टैचूज़ जिसमें घोड़े की 2 टांगें ऊपर होती हैं और 2 टांगें ज़मीन पर। ये स्टैचूज़ उस पर्सन की डेथ का रीज़न बताते हैं। इससे पता चलता है, ऐसे स्टैचूज़ से पता चलता है कि वो आदमी बैटलफील्ड में डेथ हुई है। फैक्ट नंबर 3। 10 गैलन कैरेट जूस एक इंसान की जान लेने के लिए काफ़ी है क्योंकि विटामिन ए कैरेट जूस में ज़्यादा होता है और इससे ब्रेन स्वेल हो जाता है जिससे इंसान की मौत हो सकती है। फैक्ट नंबर 2। एक ऐसा पक्षी जो जंगल में आग लगाते हैं, उनके नाम है ब्लैक काइट्स, व्रिस्लिंग काइट्स एंड फाल्कन्स। फैक्ट नंबर 1। नासा की इंटरनेट की स्पीड अराउंड 91 GB पर सेकेंड है जिसमें आप 180p पे कोई भी मूवी कुछ मिली सेकेंड्स में डाउनलोड कर सकते हैं।